अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा आप, और लाइक और शेयर करने से हमारे को मोटिवेशन मिलता है और मोर वीडियोस के लिए हम कोशिश करेंगे। हाय गाइस, मैं नवाज जुल्फी स्मार्ट सर्विसेज से मैं आज और एक इंफॉर्मेशन जो आपको हेल्प होगी ऐसी वीडियो लाया हूँ। गाइस, एक बात याद रखिए, बहुत जन को पता नहीं है कि ये यूनिवर्सल एलजी ट्रॉम की मोटर कैसे डायरेक्ट स्टार्ट करें। बहुत जन कंफ्यूज में रहते हैं। सबसे पहले याद रखिए गाइस, ये मैं आपको कैसे डायरेक्ट स्टार्ट करके ऑन करना दिखाऊंगा। पहले एक बात का ध्यान रखिए, कोई भी तरफ से 10 पिन है गाइस, अगर आप गिनेंगे तो 10 पिन है। जो सेकेंड पिन एम्प्टी है ना, वो थोड़ा ध्यान में रखिएगा। प्लीज गाइस पूरी वीडियो देखिए, छोटी ही रहेगी। तो गाइस आप देख पा रहे हैं ये मोटर यूनिवर्सल है। हमने थोड़ा कंसंट्रेशन से देखिए गाइस, यही मोटर आएगी सब मॉडल्स को एलजी की। हमने वायरिंग ऑलरेडी कर रखा है। ये मेन है, फेस है, ये न्यूट्रल है, ये लूप है गाइस। एक बात ध्यान में हमेशा रखिए गाइस, वायरिंग करने से पहले पिन गिन लीजिए। मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में बोला था, फर्स्ट पिन सेकेंड पिन एम्प्टी रहेगी, थर्ड पिन, फोर्थ पिन, फिफ्थ पिन, सिक्स पिन, 7, 8, 9 और 10 10 पिन रहेंगे। तो फर्स्ट पिन रहेगी, सेकेंड पिन एम्प्टी रहेगी, थर्ड पिन से आप गिन लीजिए तो ऑब्वियसली आपको 10 पिन रहेंगे गाइस। ध्यान में रखिए। और कैसे वायरिंग करना है, सबसे पहले 2 को लूप करना है, आखिरी के जैसे कि एक एम्प्टी है उसके ऑपोजिट के 2 लूप करना है। फर्स्ट पिन और थर्ड पिन को आपने फेस और न्यूट्रल देना है गाइस। तो चलिए गाइस वायरिंग करके दिखाता हूँ मैं। सबसे पहले तो थर्ड पिन देख लीजिए, मैंने इसको फेस लगाया है। फर्स्ट पिन देख लीजिए गाइस, नीचे से जिधर डमी है उधर न्यूट्रल दिया है। ये देखिए गाइस, 2 अलग अलग वायर है। मैं सबसे पहले एक वायर लगा के आपको दिखा रहा हूँ कि अलग है वायर, वो हमारे को वो डायरेक्ट करना है। जैसे कि दोनों लूप करना है गाइस। आप जैसे देख पा रहे हैं, एक पिन मैं लगा दिया, दूसरा पिन लगा रहा हूँ गाइस। ध्यान में रखिए, एम्प्टी से आप कंसंट्रेट कर लीजिए, या ऊपर से या नीचे से, किधर से भी काउंट कीजिए, कंफ्यूज मत होइए गाइस। देखिए लूप कर लीजिए, लूप कर रहा हूँ। फर्स्ट पिन एम्प्टी के बाजू में और थर्ड पिन ऊपर से फेस या फिर न्यूट्रल देख लीजिए गाइस। अब मैं आपको वापस दिखा रहा हूँ, 2 लूप, ठीक है, एक फेस एक न्यूट्रल, एम्प्टी के बाजू में एक न्यूट्रल या फिर फेस, कोई भी इधर उधर कर सकते हैं, ऐसे कुछ नहीं, लूप करना भूलिएगा नहीं। तो चलिए गाइस मैं आपको ऑन करके दिखा रहा हूँ, देखेंगे रिजल्ट कैसे आ रहा है। यूनिवर्सल मोटर ने हमने ऑन करना है। जैसे ही आप उसको लगाएंगे गाइस, थोड़ा कॉशन में रखिए, थोड़ा आराम से ध्यान से दूर रखिए गाइस। एमसीबी के प्लग में लगाइए। देखिए मैं लगा दिया हूँ, ऑन करेंगे, बिस्मिल्लाह। देखिए गाइस, हाँ ऑन हो गया गाइस, सक्सेसफुल है। तो प्लीज़ गाइस हमारा नया चैनल है, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम ऐसा ही इन्फॉर्मेशन वीडियोस लाता हूँ इजी स्टेप में। तो गाइस सबके लिए जो जो मेरे को सपोर्ट किया है सब्सक्राइब करके, नया चैनल है, बहुत ही शुक्रिया। मैं ऐसे ही फील्ड एक्सपीरियंस शेयर करने की पूरी से पूरी कोशिश करूंगा। गाइस ये चैनल नया है, प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को हर एक जन को शेयर कीजिए ताकि सब